हम सभी जानते हैं पूरा पंजाब इस वक्त बाढ़ के चपेट में है, जिससे जितना हो पा रहा है सभी लोग हेल्प कर रहे हैं। इसी बीच पीएम नरेंद्र मोदी ने बाढ़ और प्राकृतिक आपदा से प्रभावित पंजाब के लिए 1600 करोड़ की स्पेशल फाइनेंशियल हेल्प की अनाउंसमेंट की है। और तो और पीएम ने प्रत्येक मृतक के फैमिली को 2 लाख और गंभीर रूप से घायलों को 50,000 की अनुग्रह राशि देने की अनाउंसमेंट की है। पंजाब ने जितना भी नुकसान झेला है उसे वापस नहीं लाया जा सकता, हाँ, लेकिन इन राशियों से पंजाब को राहत जरूर मिलेगी।